तो आज अपने काम की शुरुआत हुई थी क्रेटा के अंदर डैम्पिंग करते हुए। सबसे पहले इसके अंदर हम डैम्पिंग करते हैं, साथ के साथ इसके अंदर गत्तों के अंदर हम अपनी MS स्लाइड भी फंसा देते हैं इसके अंदर। और फिर इसके अंदर स्टेयरिंग रैप कंप्लीट हो चुका है और इसके अंदर हाई लो बनता है। इसके अंदर हमने 160 वाट की LED डाली है जो आप थ्रो चेक कर सकते हो इसका। और फ्रंट के अंदर इसके अंदर JBL का कंपोनेंट और बैक के अंदर इसके अंदर ब्लू पंख का कंपोनेंट लगाया हमने। और इसके अंदर MS लाइट लग के आप देख सकते हो इसकी MS लाइट लगने को कितनी बढ़िया लगती है। और इसका रात को थ्रो आप चेक कर सकते हो, इसका रात को थ्रो LED इसके अंदर कैसी लगती है आप